साउंड ऑफ वाइंड हाउलिंग सॉफ्टली। रात के 2 बजे थे। मैरिया अपने कमरे में अकेली सो रही थी। घर में सब शांत था। अचानक सडन साइलेंस। एक मफल्ड आवाज सुनाई दी, जैसे कोई जोर से कुछ कहने की कोशिश कर रहा हो, लेकिन आवाज डैब सी गई थी। मुझे लगा कोई सपना होगा, पर फिर वो आवाज फिर आई, थोड़ी तेज। इस बार लग रहा था जैसे दरवाजे के बाहर से आ रही हो। डोर क्रीक। दिल जोरों से धड़कने लगा। मैं बिस्तर पर उठकर बैठ गई। स्टेयर्स पा। फुटस्टेप्स, लाइट, हेजिटेंट फुटस्टेप्स। ये किसके कदम थे? अब्बू तो ड्यूटी पादा, अम्मी और छोटू सोए ह्यूदा। आवाज बिल्कुल मेरे कमरे के दरवाजे के पास आ गई थी। एक हल्का सा विस्पर, अ चोक्ड, फियरफुल विस्पर। रिया। मैं चीखना चाहती थी, पर आवाज ही नहीं निकल रही थी। दरवाजा धीरे से खुला। मेन। मैंने देखा। शार्प इनटेक ऑफ ब्रेथ। एक साया, एक घनी परछाई, मियां ही बिस्तर के कोने पर बैठी थी, और उसकी उंगलियां वो मेरी तरफ इशारा कर रही थी। सडन साइलेंस, द साउंड ऑफ हैवी ब्रीदिंग। उसने फिर अपना चेहरा मेरे सामने किया, और फिर एक आवाज आई, दरवानी, पहचानी सी, मेरी ही आवाज। उसने कहा, आज तुम मेरी जगह हो। वाइंड हाउल रिटर्न्स, स्ट्रॉन्गर नाउ, followed by a blood-curdling scream fading out.